Morning class. This is Professor Samita Shindu. We will begin with the today's class. In today's class, we are going to start with the capital requirements. In the earlier part, you have done number of things, that is a finance, why you want to finance, that is your importance of finance, decisions in corporate finance. So this already you have studied. Now, in your capital requirements, introductory part, which is on a page number 3, by giving some few lines, and from that lines I jot down some keywords. Now here you can see some keywords. In each line they are having some words, and I just return it here. Now before moving to these words, all these words, I'm going to just explain your narrative of the story. There is one boy, yes, and his name is Rohit. Rohit wants to start his business. He's having an excellent business idea. Huh? So Rohit become a business entrepreneur. He wants to set up his business idea. He is having a business idea. He wants to set that business idea. Now he is going to think that which is suitable for me, which object, which options are very feasible. So he is going to check feasibility of his project. Now after that, all this checking feasibility and all, he needs a finance. Yes, he want to finance of for any purpose. Yes, so any purpose in your business, any purpose you want to be finance. So here his first step is to take the decision about his capital requirement. Suppose he wants to start a fast food center. Yes. Now, in that fast food center, he is having a business idea. Definitely, it's a new idea for him. He set his business. He set, decided his location and all. So, this is what feasibility. His customers are decided. Who has come to my fast food center and all. So, this is, you can call it as a feasibility. Now, next is first step for him, that he have to take a decision about his finance. He has to decide. उसको decide करना है कि मुझे capital कहाँ से लेना है, कौन सा capital कहाँ पे invest करना है. Now अभी उसका job क्या है कि मुझे पैसा मिला. अभी इसके बाद first step उसको पैसा मिला, तो वो पूरे पैसे से वो क्या करेगा? पूरे पैसे से वो कुछ shop लेगा या shop rent पे लेके वो अच्छे से उसका setup करके he can go ahead with that. तो उसने shop, suppose उसके पापा की जगह है, पापा का empty shop था, उसने वहाँ पे start कर दिया. पापा का और उसका ultimately both are same here. He assumes that. तो यहाँ पे उसका shop start हो गया. उसका fast food center है, तो उसके पास क्या-क्या होगा fixed में? हम लोगों ने balance sheet में पढ़ा है कि उसको फास्ट फूड सेंटर के लिए क्या क्या चाहिए होगा. हाँ, फिक्स्ड असेट, उसके शॉप में चेयर लगता होगा, टेबल लगता होगा, चेयर कुर्सी, उसके जो इक्विपमेंट्स है बनाने के, वो सब उसके फिक्स्ड असेट्स हो गए. फिक्स कैपिटल होगा, यानी यहाँ पे उसका कैपिटल फिक्स्ड थिंग्स में फॉर अ लॉन्गर टाइम इन्वेस्ट हो गया. सो दिस इज मीन्स व्हाट फिक्स्ड कैपिटल. उसके बाद उसको फास्ट फूड बनाने के लिए मंथली या वीकली कुछ न कुछ ग्रोसरी चाहिए होगा. ग्रोसरी में आपकी बहुत सारी चीजें आती है. इस उसका फास्ट फूड में सपोज फिल्टर कॉफी होगा, तो उसको कॉफी के लिए कॉफी चाहिए, बनाने के लिए कुछ तो चाहिए. इस तो दिस इज अ प्रोसेस फॉर ईच एंड एवरी प्रोडक्ट. तो यहाँ पे जो डेली बेसिस पे उसको लगेगा, उसका मिल्क होगा, ब्रेड होगा, नूडल्स, तो ये सब उसका क्या हो गया? वर्किंग कैपिटल. आपको समझ में आ रही है बात कि वो क्या करेगा? अपना कैपिटल दो जगह पे इन्वेस्ट करेगा, तो फिक्स में और एक तो वर्किंग में. अभी उसको डिसाइड करना है कि मुझे फिक्स में कितना इन्वेस्टमेंट करना है और वर्किंग में मुझे कितना इन्वेस्टमेंट करना है. ये सब डिसाइड होने के बाद वो क्या करेगा? अपना जो काम है, दैट टास्क हैज टू बी परफॉर्म फ्रॉम हिज साइड. नाउ व्हाट इज नेक्स्ट इज फाइनेंशियल प्लान शुड बी ड्राफ्टेड. क्या करेगा? अपना फाइनेंशियल प्लान डिसाइड करेगा. सपोज वो स्टार्ट होने के लिए उसने किसी के पास लोन लिया है क्या, या कोई मशीन या कोई इक्विपमेंट,
वो उसने लोन पे लिया है क्या, तो ये सब उसको देखना है। और उसके बाद वो क्या करेगा, अपना फाइनेंशियल डिसीजन लेगा। यस, सो दिस इज ऑल अबाउट योर स्टोरी रिलेटेड विद द कैपिटल रिक्वायरमेंट। हियर आई नरेट द स्टोरी ऑफ रोहित हु वांट्स टू स्टार्ट हिज फास्ट फूड सेंटर। द इक्विपमेंट वी ऑलरेडी स्टडीड द बैलेंस शीट, तो वहां पे हमारे जो फिक्स कैपिटल के जो असेट्स है वो हमारे फिक्स कैपिटल में जाएंगे। हमारा लैंड है, मशीनरी इक्विपमेंट है, तो ये सब यहाँ पे जाएगा। करंट असेट जो हमारे होते हैं वो कहाँ पे जाएंगे, हमारे सब वर्किंग कैपिटल में। बट ये करंट असेट्स और करंट लाइबिलिटी, ये दोनों को मिला के का जो डिफरेंस होता है वो आपको बाद में सिखाया जाएगा। तो ये सब दोनों को यहाँ पे डिफरेंस उनका निकाल के जो कुछ होता है वो आपको क्या होता है, वर्किंग कैपिटल होता है। सो हम लोगों ने देखा कि वर्किंग कैपिटल क्या है, फिक्स कैपिटल क्या है। जो फिक्स जगह पे इन्वेस्ट होता है उसको आप फिक्स कैपिटल कहोगे। फिक्स जगह पे यानी वो लॉन्गर पीरियड के लिए होता है, उसके रिटर्न्स आपको जैसे जैसे आप काम करते हो आपके ऑर्गेनाइजेशन में वैसे मिलते हैं। यस, तो ये हो गया आपका फिक्स कैपिटल। वर्किंग कैपिटल इज वॉट जो आपको रेगुलरली लगता है, यानी मैं शॉर्ट पीरियड। शॉर्ट पीरियड हमारा कितना होगा, एक साल का होगा। हमारी बैलेंस शीट एक साल के लिए बनती है। सेम यहाँ पे हमारे करंट असेट्स और करंट लायबिलिटीज हम लोग कौन से देखेंगे, एक साल के ही देखेंगे कि उसने कौन सा स्टॉक को अभी कब लिया है, उसके पास कैश अवेलेबल कितना है। सो दिस ऑल कम इन योर वर्किंग कैपिटल पार्ट। सो आई होप एवरीवन अंडरस्टैंड दिस वन ऑफ शॉर्ट स्टोरी। यस, नाउ आई विल बिगिन विद योर नेक्स्ट, योर फिक्स कैपिटल एंड वर्किंग कैपिटल। तो यहाँ तक कुछ डाउट होगा यू कैन आस्क मी एट एनी टाइम। तो यहाँ पे इन योर टेक्स्ट बुक दे आर गिविंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स व्हेन अ बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स कंसीव एन आइडिया। हियर आई एक्सप्लेन यू कि बिजनेस आइडिया किसके दिमाग में था जिसको बिजनेस स्टार्ट करना है, एंड उसके तो ये दिमाग में कुछ आया, उसने स्टार्ट किया, दैट मीन्स ही दैट पर्सन ही और शी बिकम्स एन एंटरप्रेन्योर। सेट किया बिजनेस, बिजनेस आइडिया सेट हो गया, बाद में व्हाट ही हैज टू डू, ही हैज टू डू द फिजिबिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट कि मेरा प्रोजेक्ट कितने साल तक चलने वाला है, कैसे चलने वाला है, क्या क्या करना पड़ेगा। दैट मींस दिस इज कॉल्ड एज योर इन सिंपल टर्म फिजिबिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट। फिजिबल कितना मुझे इससे इनकम होगा, कितना लॉस हो सकता है। सो दिस इज ऑल आर योर आउटकम्स, दिस इज यू कैन कॉल इट एज योर फिजिबिलिटी। नाउ नेक्स्ट व्हाट ही हैज टू डिसाइड, द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट स्टेप इज टू टेक अ डिसीजन अबाउट कैपिटल रिक्वायरमेंट। हैज टू डिसाइड अबाउट हिज कैपिटल रिक्वायरमेंट इज टू स्टार्ट द बिजनेस। तो देखना है कि मुझे कैपिटल रिक्वायरमेंट कितना है, कैसे होगा, क्या करना पड़ेगा। उसके बाद क्या होगा, कैपिटल मिलने के बाद वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर देगा। ही स्टार्टेड हिज परफॉर्मिंग हिज एक्टिविटीज, देयरफॉर द फाइनेंशियल प्लान शुड बी ड्राफ्टेड कीपिंग इन माइंड प्रेजेंट एंड द फ्यूचर रिक्वायरमेंट ऑफ द बिजनेस। आपको फाइनेंशियल प्लान कंपनी के लिए कैसे बनाना है, कि आपकी फ्यूचर एंड प्रेजेंट रिक्वायरमेंट क्या है, भी आपको क्या लगने वाला है, बाद में आपको इन फ्यूचर क्या लग सकता है। सो ये सब डिसाइड करके आपको क्या करना है, आपकी कंपनी का फाइनेंशियल प्लान एज अ ड्राफ्ट में बनाना है। आपको अंदाजा आएगा कि आपको अभी इतने एक्सपेंसेस हुए, तो नेक्स्ट फ्यूचर में मुझे क्या अवॉइड करना है और कहाँ पे मुझे इन्वेस्टमेंट करना है, कहाँ पे मुझे एक्सपेंसेस करना है, ये आपको समझ में आएगा। यहाँ तक कुछ डाउट है, तो ये हमारा कंसेप्ट क्लियर हुआ। दस द फील्ड डिसाइडिंग अबाउट द वॉल्यूम ऑफ अ कैपिटल रिक्वायरमेंट एंड एंटरप्रेन्योर हैज टू टेक इनटू कंसीडरेशन फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट एंड द वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट। फिर बाद में पहले ही आपको एग्जांपल में बताया है कि उसको क्या डिसाइड करना है, अपना फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट कितना लगेगा और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट कितना लगेगा। For a short thing, for today's class, at least try to read fixed capital and working capital. In depth, we will see fixed capital and working capital in the next class. But before that, I just remind you what we already completed for the SP for chapter number 1 is meaning of finance, concept of corporate finance, definition of corporate finance, decisions are taken by your corporate finance. There are two decision, financial decisions and your investment decision. After that, yesterday we are completed with the importance of
कॉर्पोरेट आपको फाइनेंस क्यों जरूरी है। सो वेयर हाउ टू रिमेम्बर द कंसेप्ट, मैंने बताया था कैसे रिमेम्बर करोगे, H4IBMR ऐसे आप रिमेम्बर करोगे। एच ऑल एच स्टार्ट्स विद हेल्प्स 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 हेल्प्स, यहाँ पे आपको हेल्प की जगह पे आपका आंसर डालना। तो फर्स्ट हेल्प इज व्हाट, हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग। सेकंड हेल्प इज व्हाट, हेल्प्स इन रेजिंग कैपिटल फॉर अ प्रोजेक्ट। थर्ड हेल्प इज हेल्प्स इन रिसर्च एंड डेवलपमेंट। फोर्थ हेल्प इज हेल्प्स इन स्मूथ रेजिंग ऑफ बिजनेस। नेक्स्ट इज बी स्टैंड फॉर ब्रिंग्स कोऑर्डिनेशन बिटवीन द वेरियस एक्टिविटीज। नेक्स्ट इज प्रमोट्स एक्सपांशन एंड डाइवर्सिफिकेशन, मैनेजिंग रिस्क एंड पेमेंट ऑफ डिविडेंड एंड इंटरेस्ट एंड पेमेंट ऑफ टैक्सेस। दिस पॉइंट वी आर ऑलरेडी स्टडी। नाउ इन टुडेज क्लास वी जस्ट अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ कैपिटल रिक्वायरमेंट। बेसिकली द कैपिटल रिक्वायरमेंट्स आर व्हाट आर दैट, बेसिकली द फर्म और दैट बिजनेस मैन एंटरप्रेन्योर हैज टू डिसाइड अबाउट व्हाट देयर कैपिटल रिक्वायरमेंट। Either it should be the fixed more or less, either it should be your working capital, it should be more or the less. It's totally depend on your what type of business you have. Another example for this, if suppose you are having mall called DMart, it comes under your supermarket. Supermarket में हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे बहुत सारी चीजें होती है, बहुत सारी चीजें हैं, दैट मीन्स ऑन शेल्फ देर आर नंबर ऑफ वैरायटी ऑफ आइटम्स आते हैं एंड दिस कैन बी डील विद अ कैश ट्रांजैक्शन। तो ऐसी कंपनी को क्या ज्यादा लगेगा, फिक्स कैपिटल ज्यादा लगेगा या वर्किंग कैपिटल ज्यादा लगेगा, सोचो। इफ योर आंसर इज फिक्स कैपिटल देन द आंसर इज रॉन्ग, योर मोर इन्वेस्टमेंट इज डन इन योर working capital. So we are done with the today's concept, that is a fixed capital and working capital. For next class, please be ready with your difference between fixed capital and working capital. And today's assignment is, you're supposed to write it, the important concepts done, which is done and which is already posted on the site, our YouTube channel. So please check that, learn that, write that, that all concepts along with just next. Today is no homework, but nothing is no homework. You have to write SP concepts whichever is taught in today's class. Got it everyone? The assignment is the concept taught today, that you have to write it one time.